तो दगड़ियों ये बोट हुई हूँ जो बट में मैं आज जाने वाली ही तो देख खाती हूँ कतल ठुल बोट हुए इतना ठुल बोट हूँ तो मैं जानी मैं फटाफट लगी मैं दौड़ लगी है बोट में बिल्कुल पूरा टुकमा जान हूँ मीन और बोट का तान हूँ देखिए हगाती में आ जाने थे मैं केवल दुकान में बैठी दिखा नल और सिलाई करते हुए दिखा नल आज तुम दिखाना दिला मैं इतना ठुल बोट में जाई यह बोट हूँ वहाँ किमा बोट भी यह बहुत पुरान बोट भी यह पू टुकमा जान बे मीन तेलगे मैं किम छू ना पू मिल टुक में गुण बैठू यहाँ तारे आज मिलेगी ये मैं टुक में तो मैं सोचा आज मैं जनी ही पहले बेटे कब कब यदि बहुत जाई रही बटन तो मैं जनी ही लेकिन आज बहुत टाइम बाद गई मैं इतना लंबो बट में तो देखा खा मैं तिम कल्ला हिमी पूर मेल टुक में ही दिखी नरे जूम कर बेले न दिखी इदु मेल हिमी कैमरा ले ऐसे बेयो कम सस्ता वाल फोन बेता वेल कम दिखीण तो पूछ गई मैं आप टुक में यह बोट में बे मैं काटन यह सब बिटो अपना दगड़ियो कि बताऊँ काटन हगेरो यह अटिक गया निकले नौतीन जस धक्का मार बेतेल निकाल ला इमी कि बताऊँ तो मैंने फिर मैं चलल पू टुक में जा बिमड़ी मैं वीडियो बड़ा कर टुक में जा रही फिर मैं भीमा आ गई समेरण आनी हूँ बड़ा मुश्किल में भीमा पूजी मैंने सोचा वह अटक जा या समेरण फिर भीमा बेमियर यह हालत गई गर्म ले जस बिटो गया नहीं ज्ञान दिख जा मेरी हाई